एक ऐसा शिक्षा मंत्री जिसमें इतनी बेशर्मी है कि पेपर लीक होने के बाद पहला जो प्रेस कॉन्फ्रेंस कहते हैं उसमें वो मुकर जाते हैं कि कोई पेपर लीक हुआ है, बावजूद इसके कि देश भर में जो गिरफ्तारियां हुई हैं, चाहे वो गुजरात हो, चाहे वो हरियाणा हो, चाहे वो बिहार हो, उसमें डायरेक्ट लिंक बीजेपी के लोगों के साथ निकला है। और हम लोग यहाँ पे निरंतर, हमारा आज 8वां दिन है अनिश्चितकालीन धरने का, और हमें पता है कि वो इतनी जल्दी और इतनी आसानी से गद्दी नहीं छोड़ने वाले हैं। पर हम ये भी जानते हैं, इसी देश से निकले हैं भगत सिंह, और वो कहते हैं कि बैरों को सुनाने के लिए बम का धमाका करना पड़ता है।